नमस्कार दोस्तों, आज हम अपने वीडियो के माध्यम से बताने जा रहे हैं खांसी जुकाम में रामबाण है ये घरेलू नुस्खे आजमा कर आप अपनी बीमारी से निजात पा सकते हैं। दोस्तों, खांसी जुकाम हर बदलते मौसम के साथ आने वाली समस्या है। खांसी बैक्टीरियल या वायरल इन्फेक्शन है, एलर्जी, साइनस इन्फेक्शन या ठंड के कारण हो सकती है, लेकिन हमारे देश में हर परेशानी के लिए लोग डॉक्टरों के पास नहीं जाते। हमारी ही किचन में कई ऐसे नुस्खे छिपे हुए हैं जो ऐसे लोगों के लिए बहुत ही कारगर सिद्ध होंगे। आप खांसी जुकाम जैसी छोटी मोटी बीमारियों में इन्हें इस्तेमाल करके अपनी बीमारी से निजात पा सकते हैं। शहद, नींबू और इलायची का मिश्रण। आधा चम्मच शहद में एक चुटकी इलायची और कुछ नींबू के रस की बूंदें डालिए। इस सिरप को दिन में 2 बार इस्तेमाल कीजिए, आपकी खांसी जुकाम ठीक हो जाएगी। गर्म पानी, जितना हो सके गर्म पानी पिएं, आपके गले में जमा कफ खुलेगा और आपको खुद में सुधार महसूस होगा। हल्दी वाला दूध। बचपन में सर्दी होते ही दादी नानी के द्वारा बच्चों को सर्दी के मौसम में रोज हल्दी वाला दूध पीने की हिदायत दी जाती थी। हल्दी वाला दूध जुकाम में काफ़ी फायदेमंद होता है क्योंकि हल्दी में एंटीऑक्सीडेंट्स गुण होते हैं जो कीटाणुओं से हमारी रक्षा करते हैं। रात को सोने से पहले इसे पीने से तेजी से आराम पहुंचता है। हल्दी में एंटीबैक्टीरियल और एंटीवायरल प्रॉपर्टीज मौजूद होती है जो कि इन्फेक्शन से लड़ती है। इसकी एंटी इंफ्लेमेटरी प्रॉपर्टीज सर्दी, खांसी और जुकाम के लक्षणों में आराम पहुंचाती है। गर्म पानी और नमक के गरारे करें। गर्म पानी में चुटकी भर नमक मिलाकर गरारे करने से खांसी जुकाम के दौरान काफ़ी राहत मिलती है। इससे गले को राहत मिलती है और खांसी से भी आराम मिलता है। यह भी काफ़ी पुराना नुस्खा है। शहद और ब्रांडी। ब्रांडी तो पहले ही शरीर गर्म करने के लिए जानी जाती है। इसके साथ शहद मिक्स करके आप इस्तेमाल करेंगे तो जुकाम में काफ़ी असर होगा। मसाले वाली चाय। अपनी चाय में अदरक, तुलसी, काली मिर्च मिलाकर आप चाय बनाएं और इसका सेवन करें। इन तीनों तत्वों के सेवन से खांसी जुकाम में काफ़ी राहत मिलती है। आंवला। आंवला में प्रचुर मात्रा में विटामिन सी पाया जाता है जो खून के संचार को बेहतर करता है और इसमें एंटीऑक्सीडेंट्स भी होते हैं जो आपकी रोग प्रतिरोधक क्षमता में इजाफा करते हैं। अदरक, तुलसी। अदरक के रस में तुलसी मिलाएं और इसका सेवन करें। इसमें शहद भी मिलाया जा सकता है और आप इसका इस्तेमाल कर इस बीमारी से जल्दी ही छुटकारा पा सकते हैं। अलसी। अलसी के बीजों को मोटा होने तक उबालें और उसमें नींबू का रस और शहद भी मिलाएं और इसका सेवन करें। जुकाम और खांसी में काफ़ी राहत मिलेगी। अदरक और नमक। अदरक को छोटे छोटे टुकड़ों में काट कर आप तवे पर भून लें और उसके बाद उसमें काला नमक डाल करके इसका सेवन करें। के रस से आपका गला खुल जाएगा और नमक के कारण आपके शरीर में जो कीटाणु पनप रहे हैं जिनके कारण आपको दिक्कत आ रही है खांसी जुकाम की, वो कीटाणु मर जाएंगे। लहसुन। लहसुन को घी में भून लें और जितना आपको स्वाद हो उतना गरम गरम ही आप उसे खा लें। यह स्वाद में खराब तो लगता है लेकिन स्वास्थ्य के लिए एकदम शानदार तरीका है। गेहूं की भूसी। जुकाम और खांसी के उपचार के लिए आप गेहूं की भूसी का भी प्रयोग कर सकते हैं। 10 ग्राम गेहूं की भूसी, 5 लौंग और कुछ मात्रा में नमक लेकर पानी में मिलाकर इसे उबाल लें और इसका काढ़ा बनाएं। इसका 1 कप काढ़ा पीने से आपको तुरंत आराम मिलेगा। हालांकि जुकाम आमतौर पर हल्का फुल्का ही होता है जिसके लक्षण 1 हफ्ते या इससे कम समय के लिए होते हैं। गेहूं की भूसी का प्रयोग करने से आपको तकलीफ से जल्दी राहत मिलेगी। अनार का रस। अनार के जूस में थोड़ा अदरक और पीपली का पाउडर डालने से खांसी को जल्दी आराम मिलता है। काली मिर्च। अगर खांसी के साथ बलगम भी आ रहा है तो आप आधा चम्मच काली मिर्च को देसी घी के साथ मिलाकर खाएं, आराम मिलेगा। गर्म पदार्थों का सेवन। सूप, चाय, गर्म पानी का सेवन करें। ठंडा पानी, मसालेदार खाना आदि से परहेज करें। गाजर का जूस। सुनने में अटपटा लग सकता है लेकिन खांसी जुकाम में गाजर का जूस काफ़ी फायदेमंद होता है, लेकिन बर्फ के साथ इसका सेवन ना करें। प्यारे दोस्तों, अगर वीडियो आपको पसंद आया हो तो आप लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। नमस्कार दोस्तों, जय हिंद।